भैया चिट्ठी आया है। क्या दिखती है? हाँ? ओए क्या हो गया? हाँ, चिट्ठी आया है। चिट्ठी? हाँ? है, भगो। भैंसिया आई बुलू बुलू। अरे नहीं, भैंसिया आई लव यू। तुम्हें देखते ही प्यार हो गया था। तुम बहुत खूबसूरत हो। सब लड़के धोखेबाज होते हैं। अरे आई लव यू। हाँ ठीक है। हाँ। सब्सक्राइब करके बताओ शादी के लिए भाभी कैसी लगी।